नमस्कार दोस्तों, आज भैया आए हुए हैं भोपाल से। आइए बात करते हैं। भैया कैसे आना हुआ इतने दूर से? इंस्टा के थ्रू अच्छे रेट तो देख रेट के। वगैरह रेंज वगैरह आपने देखी? हाँ, बहुत बढ़िया रेट है। काफी सारे मॉडल्स हमने दिखाए हैं। हाँ, अच्छे हैं और रेट भी बढ़िया है। भोपाल से अच्छा रेट है। हाँ। भैया बहुत बहुत बधाई हो आपको। थैंक यू भैया। तो दोस्तों, आप भी इस टाइप की थार या बाइक लेना चाहते हैं तो आइए हमारे शोरूम बेरेसिया मोटर्स एंड व्हीकल्स पर। गारंटी आपको देते हैं कि विदिशा हो, चाहे भोपाल हो, चाहे रायसेन हो, चाहे गुना हो, सबसे शानदार रेट आपको यहाँ मिलने वाले हैं बेरेसिया मोटर्स एंड व्हीकल्स पर। और अधिक जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल बेरेसिया मोटर्स एंड व्हीकल्स पर। धन्यवाद।